Assalamu alaikum, dear students. Hope you are all fine. Welcome to the practical course of digital logic design. Here's to our lab instructor, Nishita Arwas. The sequence of this lab basically consists of 5 items: the lab objective, equipment needed for the experimentation, theoretical background of the experiment, software implementation, and the inclusion part. The title of your first TLT lab is to understand the implementation of logic gates on LabVIEW software. Equipment needed for the experimentation is LabVIEW software installed on your personal computer. Firstly, we have to look at the theoretical background of this experiment. Our subject is basically digital logic design. Digital logic design is a system in electrical and computer engineering that uses simple number values to produce input and output application. As a digital design engineer, you may assist in developing cell phones, computers, and related personal electronic devices, like biomedical instrument, different type of biomedical instruments. हम अगर बात करें कि अगर हम एक पेज पे, for example, लिखते हैं 1000, ठीक है, और हम 1000 के राइट हैंड साइड पे जीरो की वैल्यू को इंक्रीज करते जाएं। अगर हम 1000 के राइट हैंड साइड पे जीरो की वैल्यू को इंक्रीज करते जाएं, तो मेरा नंबर डिजिट जो है वो बढ़ता जाएगा, ठीक है। अगर मैं कहती हूँ कि 1000 जो है वो मेरे पास एक करेंसी टाइप है, फॉर एग्जांपल मैं कंसीडर करें कि 1000 मेरे पास डॉलर्स है, तो अगर मैं 1000 के राइट हैंड साइड पर और जीरो लगा दूंगी तो डॉलर्स की प्राइस और ज्यादा बढ़ने लग जाएगी, जबकि अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड पर 1000 के लेफ्ट हैंड साइड पर जीरोस की वैल्यू को बढ़ाती जाऊंगी तो 1000 जो क्वांटिटी है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होना स्टार्ट हो जाएगी। तो जीरोस किस डायरेक्शन पे लगाने हैं और वन किस डायरेक्शन में यूज करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पीछे बहुत ज्यादा लॉजिक्स हैं और ये लॉजिक्स बेसिकली जिस सब्जेक्ट में हम लोग यूटिलाइज करते हैं 01 की लॉजिक, उसे कहते हैं डिजिटल लॉजिक डिजाइन। Now we have digital logic gates, an idealized of physical electronic device implementing a Boolean function, a logic operation performed on one or more binary inputs that produces a single binary output. For example, मैंने अभी last slide में बात की है कि अगर मैं 1000 के right hand side पे zero लगाती हूँ और left hand side पे zero लगाती हूँ तो उससे मेरे number की जो value है उसकी जो importance है वो change हो जाती है। तो अब इस चीज का डिसीजन कि मैं राइट हैंड साइड पर जीरो लगाऊं या मैं लेफ्ट हैंड साइड पर जीरो लगाऊं, जो चीज लेती है डीएलडी में, डिजिटल लॉजिक डिजाइन में, जो डिसीजन पावर है कि मैंने वन और जीरो के साथ क्या करना है, उसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट हम यूज करते हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हम यूज करते हैं, उसको हम कह रहे होते हैं डिजिटल लॉजिक गेट्स। Digital logic gates may have more than one input, but generally only one digital output. Individual logic gates can be connected together to form combinational and sequential circuits. Further in the future, we will learn about how we can combine the logic, different type of logic gates to form combinational or sequential circuits. It is very important to learn about the basic introduction of the logical families before understanding about the NAND, NOR and OR gates. Gates are usually manufactured using semiconductor devices like BJTs, bipolar junction transistor diodes or FETs, feed effect transistors. Different gates are constructed using integrated circuits. Different gates are manufactured depending on the specific circuit topologies or logical families. सबसे पहले हमें पता है कि resistor element बहुत important होता है किसी भी electronic device में. Furthermore, in the last semester we have studied about the transistor circuits. तो transistors जो हैं वो basically दो diodes के combination से बनते हैं. क्या दो diodes को हम लोग combine कर रहे होते हैं तो हमारे पास transistor आते हैं. अगर हम ट्रांजिस्टर्स को कंबाइन कर लें तो हमारे पास जो चीज़, जो डिवाइस बनती है उसे आप लोग गेट कहते हैं। अगर मैं गेट को कंबाइन कर लूँ तो मेरे पास जो डिवाइस बनती है उसे हम कहते हैं इंटीग्रेटेड सर्किट, ठीक है। वो अगर हम प्रैक्टिकली इन गेट्स को परफॉर्म करें तो वो चिप ही हम लोग बेसिकली अटैच करो होते हैं, जिसके अंदर अगर मैं लेती हूँ नॉर गेट की फॉर एग्जाम्पल चिप,
तो उस नॉर गेट की चिप के ऊपर चार नैंड नॉर गेट जो है वो इम्प्लीमेंट हुए होते हैं। तो चिप जो है बेसिकली किस तरह से बनती है, सबसे पहले हमारे पास डायोड्स आते हैं, देन उन डायोड्स के कॉम्बिनेशन से ट्रांजिस्टर्स बनते हैं, उन ट्रांजिस्टर के कॉम्बिनेशन से हमारे पास गेट्स जनरेट हुए होते हैं। उन गेट्स को जब हम कंबाइन करते हैं तो हमारे पास एक इंटीग्रेटेड सर्किट या चिप बन रही होती है। अब इंटीग्रेटेड सर्किट में जितने ज्यादा हम लोग कंपैक्ट करते जाएंगे, अपने सर्किट को कंपैक्ट करते जाएंगे, उतनी ही हमारी मॉडिफिकेशन होती जा रही होती है, जिसको हम लोग इंटीग्रेशन कहते हैं, कंबाइनिंग कहते हैं डिफरेंट ट्रांजिस्टर की, जिसमें था वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन बहुत कॉमन है जो आजकल बहुत ज्यादा इन है। सबसे पहले आप लोगों की थी स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन, देन मीडियम स्केल इंटीग्रेशन, जिसमें आप लोग कम जो है लेवल पर डिफरेंट टाइप ऑफ ट्रांजिस्टर्स को कंबाइन कर रहे थे, लेकिन विद रिस्पेक्ट टू टाइम आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों की जो है ट्रांजिस्टर्स जो है उनका साइज कम्पैक्ट होता गया। जैसे ट्रांजिस्टर का साइज कम्पैक्ट होता गया तो गेट्स का साइज कम्पैक्ट होता गया, तो हमारे आईसीज का साइज जो है वो कम्पैक्ट होता गया। मतलब आप लोगों के पास जो आईसीज जनरेट हो रहे थे वो बहुत छोटे से चीज के अंदर बहुत सारे गेट्स जो है वो मेंशन होते हैं, तो वो लॉजिकल फैमिलीज पे डिपेंडेंट होते हैं कि आप लोग कौन सी सीरीज जो है वो यूज करें नैन की नॉर की अपने प्रैक्टिकल को परफॉर्म करने के लिए। 7400 सीरीज जो है वो बेसिकली हम यूज करते हैं नैन नॉर एंड और सर्किट्स की परफॉर्मेंस के लिए। हियर वी हैव डिफरेंट लॉजिकल फैमिलीज, रेजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक, डायोड ट्रांजिस्टर लॉजिक, ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक, एमिटर कपल लॉजिक, देन वी हैव कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर लॉजिक। तो बेसिकली थीम ये है कि आप रेजिस्टर ट्रांजिस्टर डायोड्स के डिफरेंट कॉम्बिनेशन को यूज करते हुए गेट्स की डिफरेंट टाइप्स बना सकते हो, ठीक है। सबसे कॉमन जो है वो ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक है कि आप डिफरेंट ट्रांजिस्टर्स को कंबाइन करते हुए गेट्स जो है वो बना सकते हो, इम्प्लीमेंट कर सकते हो। अगर हम बात करते हैं कि बायोमेडिकल में गेट्स की क्या इंपॉर्टेंस है, तो बायोमेडिकल में जो है एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मैंने एक ऐसा सिस्टम जनरेट किया है जिसमें सेंट्रल हीटिंग सिस्टम बनाना है मैंने। जैसे ही मैं एक लेवल ऑफ टेम्परेचर सेट कर लेती हूँ, जैसे मेरा टेम्परेचर का लेवल जो है वो 20 डिग्री सेंटीग्रेड से लेस होता है तो हीटिंग सिस्टम जो है सेंट्रल हीटिंग सिस्टम ऑन हो जाता है। लेकिन जैसे ही मेरा 20 डिग्री सेंटीग्रेड से टेम्परेचर जो है वो ग्रेटर होता है तो सेंट्रल हीटिंग सिस्टम जो है वो ऑफ हो जाता है। यहाँ पर नॉट गेट यूज हो रहा है कि अगर ये फिनोमेना होता है तो उससे उल्टा काम चल रहा है। तो टेम्परेचर को कंट्रोल करना, प्रेशर को कंट्रोल करना, हार्ट बीट को कंट्रोल करना, इन चीजों के साथ जितने भी लॉजिक फंक्शंस परफॉर्म करने होते हैं बायोमेडिकल इंजीनियरिंग में, तो लॉजिक गेट्स वहां पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। नाउ वी हैव बेसिक गेट्स। बेसिक गेट्स हैज थ्री सब पार्ट्स, और गेट एंड गेट एंड नॉट गेट। हियर वी हैव द सर्किट सिंबल ऑफ द और गेट एंड देन वी हैव ट्रूथ टेबल। ट्रूथ टेबल बेसिकली रिप्रेजेंट द इंटरलेशन बिटवीन द इनपुट एंड आउटपुट ब्लॉक एंड देन वी हैव द बुलियन एक्सप्रेशन। फॉर एग्जाम्पल मैंने दो नंबर्स को एड करना है तो वहां पर मैं और गेट को यूज करी होगी। अब जब भी डिजिटल की बात करें होते हैं तो डिजिटल में लोएस्ट चीज जो होती है वो जीरो होती है और हाईएस्ट चीज जो है वो वन होती है, ठीक है। तो अगर मैं और गेट को यूज करी तो इसके केस में क्या होगा कि अगर मेरा मैंने दो स्विच लगाए हुए, ठीक है, और एक बल्ब है और ये दोनों स्विचेस जो है वो पैरेलल में अटैच है, अगर एक स्विच जो है वो ऑफ होता है तो दूसरा ऑन होता है, तो उस केस में जो है मेरी सप्लाई से करंट जो है वो फ्लो होके स्विच से पास होते हुए बल्ब तक आ जाएगा, बल्ब ऑन हो जाएगा। मतलब एक भी स्विच अगर ऑन हो तो मेरे पास सप्लाई वोल्टेज जो है वो मुझे मिल रहे होंगे, करंट सर्किट में से फ्लो हो रहा होगा और मेरे पास आउटपुट आ रही होगी, ठीक है। तो और गेट तब ऑन होता है जब एक भी इनपुट जो है वन हो, ठीक है। जैसे दोनों इनपुट जीरो होंगी तो मेरे पास आउटपुट जीरो आ रही होगी। नेक्स्ट गेट इज द एंड गेट। एंड गेट बेसिकली एक्ट लाइक अ सीरीज सर्किट, जिसमें अब ये है कि अगर मैं एक भी स्विच, दो स्विच है, दो इनपुट्स हैं, अगर नंबर ऑफ इनपुट्स बेसिकली ये होता है कि अगर नॉट गेट है जिसमें एक इनपुट है तो आउटपुट जो है वो जो है आप लोगों के पास एक ही होगी। लेकिन अगर जिस तरह से एंड गेट में दो इनपुट्स हैं तो इसमें कॉम्बिनेशन जो बनना होता है 0 0 0 1 1 0 एंड 1 1, फोर कॉम्बिनेशन है, तो मैं क्या करूंगी, क्यों, क्योंकि मेरे पास टू इनपुट्स हैं, तो टू इन टू पार टू की पार टू, तो आप लोगों के पास क्या आ जाएगा, फोर। तो जब मेरे पास टू इनपुट्स होंगी तो फोर कॉम्बिनेशन होंगे 0 0 0 1 1 0 एंड 1 1, फोर कॉम्बिनेशन।
लेकिन अगर मेरे पास थ्री इनपुट्स हैं ए बी एंड सी, देन टू रेज टू पावर थ्री इक्वल टू एट, तो मेरे पास तब एट कॉम्बिनेशन होंगे, एट टाइप्स ऑफ इनपुट्स होंगी. तो एंड गेट जो है बेसिकली एक्ट लाइक अ सीरीज सर्किट. अगर एक भी इनपुट जो है मेरे पास ओपन होता है, एक भी स्विच मेरे पास ओपन होता है, तो आप लोगों के सर्किट में से करंट फ्लो नहीं होता, सर्किट ब्रेक हो जाता है और बल्ब जो है वो ऑन नहीं होता. ये प्रोडक्ट के तौर पर एक्ट कर रहा होता है बेसिकली. ट्रुथ टेबल आप लोग स्लाइड्स में देख सकते हैं. नॉट गेट बेसिकली एक्ट कर रहा होता है इन्वर्जन के तौर पर, ठीक है. इसके अंदर एक बबल लगा होता है, बफर सर्किट टाइप वर्क कर रहा होता है कि आप लोगों ने जिस तरह से एक चीज को ऑन रखना है. जैसे मैं अभी बात कर रही थी हीटिंग सिस्टम की, अगर मेरा टेम्परेचर कम होगा तो हीटिंग सिस्टम ऑन हो जाएगा, ठीक है. अगर टेम्परेचर कम है तो हीटिंग सिस्टम ऑन हो रहा है, अगर टेम्परेचर ज्यादा है तो हीटिंग सिस्टम ऑफ हो रहा है. तो उस केस में नॉट होगा जहां पे इन्वर्जन का फंक्शन मैंने परफॉर्म करना है. देन आई हैव यूनिवर्सल गेट्स. यूनिवर्सल गेट्स जो है वो उनका ही सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि इनको आप यूटिलाइज करते हुए एंड और गेट्स बना सकते हैं. तो वो हम फर्दर नेक्स्ट लैब्स में पढ़ेंगे, लेकिन हम लोग स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं कि यूनिवर्सल गेट्स के अंदर कौन कौन से गेट्स आते हैं और उनकी फर्दर फंक्शंस क्या हैं. फर्स्ट गेट है मेरे पास नैंड गेट. नैंड गेट एग्जैक्टली ऑपोजिट वर्क करता है एंड गेट के. एंड गेट तब हमारे पास आउटपुट शो करता है जब आपकी दोनों इनपुट्स जो है वो वन होती हैं. लेकिन नैंड गेट जो है आपके पास तब आउटपुट शो करता है जब आपकी जो आपकी कोई एक इनपुट भी वन हो या फिर दोनों इनपुट जीरो हो, ठीक है. जब दोनों इनपुट जीरो होंगी तब भी आपके पास आउटपुट आ रही होगी, जब दोनों में से एक इनपुट वन होगी तब भी आपके पास आउटपुट आ रही होगी. लेकिन जब आपकी दोनों इनपुट वन होंगी तब आपके पास आउटपुट जो है वो जीरो आ रही होगी. देन वी हैव सेकेंड यूनिवर्सल गेट विच इज नॉर गेट. नॉर गेट एग्जैक्टली ऑपोजिट वर्क कर रहा होता है आर गेट के. आर गेट तब ऑन स्टेट में होता है जब आपकी कोई एक भी इनपुट वन हो. लेकिन नॉर गेट तब आपको आउटपुट शो करता है वन जब आपकी सारी इनपुट जो है वो जीरो होती है, ठीक है. तो जब आपकी सारी इनपुट जीरो होगी तब ये वन होगा, अदरवाइज अगर एक भी इनपुट वन होगी तो आपकी आउटपुट जो है वो जीरो हो रही होगी. तो इन सारे गेट्स को के प्रॉपर फंक्शनिंग को एनालाइज करने के लिए हम लोग जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं वो है लावे सॉफ्टवेयर. सो मूविंग टूवर्ड्स नेक्स्ट स्लाइड. मूविंग टूवर्ड्स द बेसिक इंट्रोडक्शन ऑफ लावे सॉफ्टवेयर. LabVIEW abbreviated as Laboratory Virtual Instrument Engineering Workbench. LabVIEW is a platform and development environment for a visual programming language from National Instruments. LabVIEW relies on graphical symbols rather than textual language to describe programming actions. That's why it is called graphical programming language. So, अभी तक आप लोगों ने जितने भी सॉफ्टवेयर्स पढ़े हैं, सी पढ़ा है, जावा पढ़ा है, मैटलैब पढ़ा है, उसमें क्या था कि आप लोग जो हो टेक्सचुअल बेस्ड प्रोग्रामिंग कर रहे थे, ठीक है. क्या था आप टेक्सचुअल बेस्ड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जिसमें कि आप लोगों को एक प्रॉपर सिंटेक्स का था, उसको फॉलो करना आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट था. अगर आपकी कोई सिंटेक्सचुअल मिस्टेक होती है तो आप लोगों का एरर शो होता है, जिस तरह से पूरा प्रोग्राम रन नहीं होता, ठीक है. तो उस सिंटेक्स को समझना जो है वो ले मैन के लिए बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होता है, ठीक है. उसके लिए ही आसान है कि उसके पास अगर उसने मल्टीमीटर यूज करना है तो उसकी फॉर्म में मल्टीमीटर की एक आइकन हो जो रिप्रेजेंट करे मल्टीमीटर को, वो जस्ट उसको देखे और उसको उठाकर आपकी प्रोग्रामिंग विंडो पर प्लेस कर ले और उसके साथ फर्दर प्रोग्रामिंग या प्रोसेसिंग कर सके जो वो करना चाहता है. तो ये ज्यादा आसान है, ठीक है, एज कम्पेयर टू कि वो पूरा सेंटेक्स समझे और उसके अकॉर्डिंग अपना प्रोग्राम जनरेट करे. तो LabVIEW का जो सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है वो ये है कि ये ग्राफिकल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और ये टेक्स्ट पे बेस नहीं करी होती. हाँ, आप इसके अंदर टेक्स्ट बेस्ड प्रोग्रामिंग कर सकते हो, इसके अंदर ये एबिलिटी है. इसके अलावा ये जो है आपने कोई प्रोग्राम MATLAB पे बनाया है उसको आप LabVIEW में कॉल कर सकते हो और उस प्रोग्राम को रन कर सकते हो और उसकी आउटपुट देख सकते हो, इसके अंदर ये एबिलिटी भी है. लेकिन जो इसकी मेन प्रोग्रामिंग का कॉन्सेप्ट है वो ग्राफिकल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पर बेस कर रहा है. Every programming language has a program. LabVIEW program is called as virtual instrument. Because the appearance and operation of LabVIEW program imitate physical instruments such as oscilloscope and digital multimeters. जैसे digital multimeter और oscilloscope real life में हम लोग देख रहे होते हैं, बिल्कुल उसकी उसी form में जो है आप लोग के पास LabVIEW के window पर available होते हैं. तो एक ले मैन के लिए ये समझना बहुत आसान होता है कि आप लोगों ने अगर मल्टीमीटर यूज करना है तो वो
जस्ट उस आइकन पर जाएगा, उठा के प्लेस कर लेगा, ठीक है, उसको सर्चिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी। नाउ इफ वी टॉक अबाउट द पार्ट्स ऑफ अ वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट मींस द प्रोग्राम ऑफ वीआई, सो लैबव्यू वर्चुअल इंस्ट्रूमेंट बेसिकली कंटेन्स टू विंडोज, फ्रंट पैनल एंड द ब्लॉक डायग्राम, एज वी कैन सी इन द स्लाइड। फ्रंट पैनल क्रिएट द यूजर इंटरफेस फॉर द वीआई, यू कैन बिल्ड द फ्रंट पैनल विद कंट्रोल इनपुट्स एंड इंडिकेटर आउटपुट्स। तो आप लोग क्या करते हो, फ्रंट पैनल जो एक बेसिक विंडो है लैबव्यू की, इस पे क्या हो रहा होता है कि आपके पास इनपुट और आउटपुट्स आती हैं, ठीक है, इस पर प्रोग्रामिंग नहीं करोगे, जस्ट अपने इनपुट को एंटर करोगे। जैसे यहाँ पर हमें स्लाइड पर नजर आ रहा है कि हमने नंबर ऑफ मेजरमेंट्स डाली है, कि हमें कितनी नंबर ऑफ मेजरमेंट्स करनी है और अपने सिस्टम में कितना डिले देना है, तो अपने इनपुट्स असाइन की और ग्राफ पे हम लोग देख रहे हो कि हमारा टेम्परेचर नजर आ रहा है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, इनपुट देंगे इस विंडो पर और आउटपुट को एनालाइज करेंगे, प्रोग्रामिंग नहीं करेंगे, प्रोग्रामिंग जो है वो हम नेक्स्ट विंडो पर करेंगे, ठीक है। तो जब भी इनपुट को देना है और आउटपुट को एनालाइज करना है, तो जो विंडो आप लोग लैबव्यू की यूज कर रहे होंगे वो कौन सी है, वो फ्रंट पैनल है। सेकेंड विंडो ऑफ लैबव्यू सॉफ्टवेयर इज द ब्लॉक डायग्राम। ब्लॉक डायग्राम कंटेन्स द ग्राफिकल सोर्स कोड। फ्रंट पैनल ऑब्जेक्ट्स appear as terminals on the block diagram. As we have already created the control input of number of measurements on the front panel, तो वो क्या है, वो control input जो है वो terminal की form में आपके block diagram पर आ जाएगी, ठीक है। तो input और output जितनी भी आप लोग front panel पर assign करोगे या बनाओगे दोगे, तो वो आप लोग की ब्लॉक डायग्राम पर टर्मिनल की फॉर्म में आ रही होगी, लेकिन उनके दरमियान जो फंक्शनैलिटी या प्रोग्राम बनाना है वो बेसिकली लैबव्यू की जिस विंडो पे करते हो उसे ब्लॉक डायग्राम कह रहे होते हैं, ठीक है। तो फंक्शनैलिटी हमेशा जिस विंडो पे जनरेट होती है वो लैबव्यू की ब्लॉक डायग्राम है। सो स्टार्टिंग अ वीआई, बेसिकली गो टू स्टार्टअप मेन्यू, क्लिक ऑन लैबव्यू सॉफ्टवेयर, स्टार्टअप विंडो इज ओपन लाइक दैट एज वी हैव सीन इन द स्लाइड। Click on the black VI, means black virtual instrument or the program. So two windows will be open. Two windows are basically front panel and the block diagram. Front panel contains a palette which consists of controls and indicators you are going to use for the creation of front panel. So जितने भी आप लोगों के पास front panel पर numeric controls, न्यूमेरिक इंडिकेटर्स, बुलियन कंट्रोल्स, इंडिकेटर्स, ग्राफ्स, जितने भी आप लोग प्लेस कर रहे होते हो फर्दर प्रोसेसिंग के लिए, वो आप जिस पैलेट से पिक करते हो वो बेसिकली कंट्रोल पैलेट है। इसको कहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, राइट क्लिक करोगे फ्रंट पैनल पर, कंट्रोल पैलेट ओपन हो जाएगा। और इसको एक्सेस करने का एक डिफरेंट मेथड भी है कि आप व्यू पर जाओगे स्टेटस टूल बार में, देन आप लोग क्लिक करोगे कंट्रोल पैलेट पे, तो कंट्रोल पैलेट आपके पास फ्रंट पैनल की विंडो पर ओपन हो जाएगा। आप लोगों को जो न्यूमेरिक कंट्रोल चाहिए, इंडिकेटर्स चाहिए, बूलियन चाहिए, कंट्रोल इंडिकेटर, स्ट्रिंग कंट्रोल इंडिकेटर्स चाहिए, तो वो आप पिक कर सकते हो और प्लेस कर सकते हो फॉर योर फर्दर प्रोग्रामिंग इन लैबव्यू सॉफ्टवेयर। फ्रंट पैनल पर हमारे पास कंट्रोल एंड इंडिकेटर्स होते हैं। सो कंट्रोल कंसिस्ट कर रहा होता है नॉब्स पर, पुश बटन्स, डायल्स एंड अदर इनपुट डिवाइसेस। यू कैन सिमुलेट इंस्ट्रूमेंट इनपुट डिवाइसेस एंड सप्लाई डाटा टू द ब्लॉक डायग्राम ऑफ द वीआई। एंड इफ वी टॉक अबाउट द इंडिकेटर्स ऑन द फ्रंट पैनल, तो इंडिकेटर्स जो है वो ग्राफ्स पर, LEDs पर, अदर डिस्प्लेस पर कंसिस्ट कर रहे होते हैं। सो यू कैन सिमुलेट इंस्ट्रूमेंट आउटपुट डिवाइसेस एंड डिस्प्ले डाटा द ब्लॉक डायग्राम एक्वायर्स और जनरेट्स। फ्रंट पैनल पर जो हमारे कंट्रोल इंडिकेटर्स हम लोग देते हैं वो बेसिकली इंटीजर टाइप के भी हो सकते हैं और वेल टाइप के भी हो सकते हैं। इसके अलावा इनपुट जो देते हैं उसके लेफ्ट साइड पे एक इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट बटन होता है कि आपने फॉर एग्जांपल 0 दिया है तो आप उसको इंक्रीमेंट वाले बटन पर क्लिक करके वैल्यू को इंक्रीज कर सकते हो, डिक्रीमेंट वाले बटन पर क्लिक करके वैल्यू को डिक्रीज कर सकते हो। इसके अलावा आउटपुट होती है, आउटपुट डेफिनेटली इंक्रीज या डिक्रीज नहीं हो रही होती, तो इसलिए इसमें न्यूमेरिक इंडिकेटर में बेसिकली इंक्रीज या डिक्रीज का कोई ऑप्शन नहीं होता। तो इस मीन्स आप लोग इंटीजर और रियल फॉर्म में हमारे कंट्रोल और इंडिकेटर्स जो है वो शो कर सकते हो ऑन योर फ्रंट पैनल ऑफ द लैबव्यू सॉफ्टवेयर। सेकेंड डाटा टाइप बेस कंट्रोल एंड इंडिकेटर्स जो आप लोग जनरेट कर सकते हो लैबव्यू के फ्रंट पैनल पर, वो बूलियन कंट्रोल एंड इंडिकेटर्स हैं।
Boolean data type represents data that only has two parts, such as true and false or on and off. Use Boolean controls and indicators to enter and display Boolean values. Boolean objects simulate switches, push buttons and LEDs. For example, अगर मैं अपना एक बल्ब लगाया हुआ है और एलईडी लगाई हुई है मैंने अपने फ्रंट पैनल पर, उसको मैंने ऑन ऑफ करके देखना है, तो ऑन ऑफ करने के लिए मैं उसके साथ एक टॉगल स्विच अटैच करी. जैसे ही मैं टॉगल स्विच को ऑन करती हूँ तो मेरे पास एलईडी मेरी ऑन हो जाती है, टॉगल स्विच को ऑफ करती हूँ तो मेरी एलईडी जो है वो ऑफ हो जाती है. तो यहाँ पर ऑन ऑफ का फिनोमेना यूज हो रहा है. तो मैं कौन सी डेटा टाइप दे रही हूँ फ्रंट पैनल पर? बुलियन कंट्रोल एंड इंडिकेटर्स. स्विच मेरा बुलियन कंट्रोल को शो कर रहा है और एलईडी जो है वो बेसिकली बुलियन इंडिकेटर को शो कर रही है. थर्ड डेटा टाइप बेस कंट्रोल एंड इंडिकेटर्स जो आप फ्रंट पैनल पर अटैच करते हो वो स्ट्रिंग है. द स्ट्रिंग डेटा टाइप इज अ सीक्वेंस ऑफ ASCII कैरेक्टर्स. यूज स्ट्रिंग कंट्रोल्स टू रिसीव टेक्स्ट फ्रॉम द यूजर, सच एज पासवर्ड और यूजर नेम. Use string indicators to display text to the user. Now, if we talk about the block diagram objects, then a block diagram basically includes terminals, subways, functions, constants, structures, and wires. Same as front panel, block diagram में भी functions, constants, structures को शो करने के लिए प्लेस करने के लिए एक विंडो होती है, एक पैलेट होता है जिसे हम बेसिकली फंक्शन पैलेट्स कहते हैं, जो कंटेन कर रहा होता है वीआईस पर, फंक्शंस पे, कॉन्स्टेंट्स पे, स्ट्रक्चर्स पे. दोज आर हेल्पफुल फॉर द क्रिएशन ऑफ द फंक्शनैलिटी ऑफ द प्रोग्राम. सो व्हाट आर द टर्मिनल्स? टर्मिनल्स आर ब्लॉक डायग्राम अपीयरेंस ऑफ फ्रंट पैनल ऑब्जेक्ट्स. एंट्री एंड एग्जिट पोर्ट्स that exchange information between the front panel and block diagram. Change the view type of a terminal by toggling the view as icon selection from the context menu. So what are the nodes? Nodes are objects on the block diagram that have inputs and outputs and perform operations when we are going to run our virtual instrument lab view program. They are basically similar to statements, operators, functions and subroutines in text-based programming languages like MATLAB, Java, C. अगर हम current slide में यहाँ पर एक example है उसकी बात करें तो base और height को multiply करें तो जो multiply का sign है वो एक मेरे पास node है. So node को हम किसी चीज से, कोई भी चीज हमारे पास node है, like functions, subway, structures, like while loop, for loop, all the things are nodes on the block diagram of LabVIEW software. So now if we talk about the wiring tips of LabVIEW software block diagram programming, then if we want to delete any broken wire on the block diagram, then just select the wire, press Ctrl B and the wire will be deleted. Right click and select cleanup wire to reroute the wire. So here we have another advantage of LabVIEW software. LabVIEW programming is basically called as the data flow programming. LabVIEW follows a data flow program model for running the virtual instrument. Our node, if we talk about the node in our current example, then we have addition block and the subtraction block. So these are the nodes in our current example. Our node executes only when data are available at all of its input terminals. Means अगर हम एडिशन करने लगे तो एडिशन जिन दो नंबर्स के दरमियान में होनी है वो दो नंबर्स अवेलेबल होने चाहिए हमारे पास, तभी मेरी जो नोड है वो एग्जीक्यूट होगी. एंड अ नोड सप्लाइज डेटा टू द आउटपुट टर्मिनल्स ओनली देन द नोड फिनिशेस एग्जीक्यूशन. मींस जब तक आप लोगों के पास नोड की दोनों इनपुट्स पर डाटा अवेलेबल नहीं होगा तब तक वो नोड एग्जीक्यूट नहीं होगी, और जब तक नोड एग्जीक्यूट नहीं होगी तब तक डाटा जो है वो मेरे आउटपुट टर्मिनल शिफ्ट नहीं होगा. Like other software, LabVIEW has also searching option for control VIs and functions. Find controls, functions and VIs using the search button on the control and function palettes. If you want to resize any object, position any object, want to select any object and want to perform text editing on the LabVIEW software, then the palette you have to move towards the is the automatic tool selection palette.
प्रोग्राम के स्टेटस को शो करने के लिए लैबव्यू में एक स्टेटस टूल बार होता है। तो स्टेटस टूल बार में लेफ्ट साइड पर अगर हम देखें तो फर्स्ट जो आइकन है वो रन का है कि आपने अपने प्रोग्राम को जब भी रन करना है तो इस आइकन पे आपको क्लिक करोगे, आपका प्रोग्राम जो है वो एक्सिक्यूट हो जाएगा। नेक्स्ट में जो आप लोगों को दो एरोस नजर आ रहे हैं वो बेसिकली रन कंटिन्यूसली का आइकन है। रन कंटिन्यूसली मीन्स अगर मैं अपनी इनपुट कंटिन्यूसली चेंज कर रही हूँ तो विद रिस्पेक्ट टू माई इनपुट मेरी आउटपुट भी कंटिन्यूसली चेंज होती जाएगी, मुझे बार बार अपने रन बटन पर क्लिक करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद मेरे पास एक रेड कलर का ब्लॉक है जो बेसिकली एक सर्कल है रेड कलर का, वो एबॉर्ट एक्सिक्यूशन का आइकन है कि मैंने अपनी सिमुलेशन को स्टॉप करना है, एब्रप्टली स्टॉप करना है, तो मैं इस आइकन पर क्लिक करूंगी। देन मेरे पास पॉज का बटन है जो मेरी सिमुलेशन को स्टॉप करने के बाद दिखाता है कि सिमुलेशन कहाँ तक एक्सिक्यूट हुई है, और रेड हो जाता है वहां तक जहां पर तक मैंने अपनी सिमुलेशन को एक्सिक्यूट किया होता है बिफोर स्टॉपिंग। नेक्स्ट में एक बल्ब है जो बेसिकली शो कर रहा है एक्सिक्यूशन की हाईलाइट कर रहा है उसको कि कहाँ कहाँ से मेरा प्रोग्राम जो है वो पॉज हो रहा है, कहाँ कहाँ से मेरी नोड जो है कौन कौन सी मेरी नोड बेसिकली एक्सिक्यूट हो रही है। देन 13 पॉइंट एप्लीकेशन फोन इज बेसिकली हेयर टू शो अस अबाउट दी टेक्स्ट एडिटिंग, मतलब मैं अपनी विंडो पे कोई टेक्स्ट डालती हूँ उसको मैंने फॉन्ट चेंज करना है, उसकी जो राइटिंग टाइप है वो चेंज करनी है, तो इस ब्लॉक से मैं बेसिकली चेंज कर सकती हूँ। Now moving towards the implementation of this experiment, as we have already studied about the LabVIEW software windows, LabVIEW software has basically two windows, block diagram and the front panel. This is front panel on which we are going to basically place input and output blocks, and this is block diagram of LabVIEW in which we are going to generate the functionality of our program. So before performing our experiment or creating the functionality of our experiment, we will place input and output of the specific gate. हम लोग start करते हैं basic gate से, जिसमें सबसे पहले हमारे पास आता है OR gate. तो दो inputs हम start करते हैं, OR gate की दो inputs होती हैं A and B. And for input हम लोग क्या करेंगे, हम लोग right click करेंगे अपनी front panel के ऊपर और उसके बाद हम लोग जाएंगे बूलियन में, एक स्विच लगाएंगे एज एन इनपुट, ठीक है। स्विच के लिए मैं यूज कर रही हूँ यहाँ पे पुश बटन, इसको इस पर क्लिक करूंगी तो ये ऑन हो जाएगा, इस पर दोबारा क्लिक करूंगी तो ये ऑफ हो जाएगा। इसको रीनेम कर दूंगी लेफ्ट डबल क्लिक से ए इनपुट। अब और गेट की दो इनपुट्स होती हैं ए और बी, तो दोबारा मैं फ्रंट पैनल पे क्लिक करूंगी, अगेन मैं कंट्रोल पैलेट के अंदर बूलियन पर जाकर पुश बटन प्लेस करूंगी, ये मेरी हो गई है सेकंड इनपुट। तो डबल क्लिक करते हुए इस जगह पर मैंने बी लिख दिया, दो इनपुट्स आ गई मेरे और गेट की। अब मुझे एक आउटपुट चाहिए, बल्ब चाहिए जो बेसिकली शो करा हो मेरे पास और ऑपरेशन को, सही है। फॉर दिस आई विल मूव टूवर्ड्स द कंट्रोल पैलेट अगेन, and in the control palette I will move towards the boolean section and pick round LED and name it as output. तो यहाँ पर front panel है basically जो हमारे पास, इसमें हमने दोनों inputs दे दी और एक output define कर दी। अब इन inputs के साथ और output के दरम्यान में क्या connection करना है, क्या functionality perform करनी है, उसके लिए मुझे move होना पड़ेगा अपनी block diagram की तरफ। तो यहाँ पे अभी जिस तरह के मैं बात कर रही हूँ कि मैं OR operation perform कर रही हूँ, तो OR operation का itself icon available होता है आपके LabVIEW software पे, सही है। तो उसको उसके लिए तो कहाँ से पिक कर सकते हैं, राइट क्लिक करोगे आप लोग ब्लॉक डायग्राम पे, फंक्शन पैलेट ओपन हो जाएगा, देन आप लोग जाओगे बुलियन के अंदर, सॉरी आप लोग मूव होंगे बेसिकली बुलियन के अंदर, एंड देन यू विल मूव टूवर्ड्स, यू विल पिक आवर आइकन एंड प्लेस इट ऑन द ब्लॉक डायग्राम। तो यहाँ पर हमें नजर आ रहा है एक ये इनपुट है, एक ये इनपुट है, सही है। तो फर्स्ट इनपुट को मैं अपने ए ब्लॉक, जो मेरे पास स्विच है जिससे मैंने ए इनपुट को ऑन करना है, उससे कनेक्ट कर दूंगी। दूसरा जो है मेरे पास बी इनपुट का टर्मिनल है, बी को मैं और के सेकेंड इनपुट से कनेक्ट कर दूंगी। उसके बाद जो
और की आउटपुट है उसको मैं आउटपुट से कनेक्ट कर दूंगी। तो यहाँ पर मैंने फंक्शनैलिटी जनरेट कर ली जो मैंने और के प्रोग्राम की थी। अब अपने इस जो प्रोग्राम को रन करने के लिए मुझे फिर दोबारा जाना पड़ेगा लैबव्यू सॉफ्टवेयर पे। सही है, तो मैं जाऊंगी फ्रंट पैनल के अंदर, लैबव्यू सॉफ्टवेयर के फ्रंट पैनल के अंदर जाऊंगी इस प्रोग्राम को रन करने के लिए। तो यहाँ मैं फ्रंट पैनल पर आ गई हूँ। अब हमें पता है कि और गेट तब हमें आउटपुट दे रहा होता है जब एक भी इनपुट जो है वो बेसिकली ऑन स्टेट में हो। तो इसको मैं ऑन कर देती हूँ, इसको ऑफ ही रहने देती हूँ और अपने प्रोग्राम को रन करती हूँ। तो एज यू कैन सी हमारी आउटपुट जो है वो आ गई है हमारे पास, हमारी एलईडी ऑन हो गई है। अब जब मैं रन कंटिन्यूसली का बटन प्रेस करती हूँ तो मैं यहाँ पर बी को भी ऑन करती हूँ तो मेरी आउटपुट ऑन है। अगर मैं ए को ऑफ कर देती हूँ, बी को ऑन रहने देती हूँ, मतलब एक इनपुट हाई है एक इनपुट लो है, तब भी मेरा बल्ब या फिर आउटपुट मेरे पास आ रही है, वन स्टेट में है। अगर मैं कर देती हूँ दोनों को ऑफ, ठीक है, ए और बी दोनों इनपुट्स जो हैं वो मेरे पास ऑफ स्टेट में है, दोनों स्विच जो हैं वो ओपन है, तो जो मेरे पास और का ऑपरेशन है वो एज अ पैरेलल सर्किट वर्क कर रहा होता है। सही है, तो पैरेलल सर्किट के अंदर अगर दोनों पार्ट्स के स्विचेस जो हैं वो ओपन हो जाएं तो कोई करंट सर्किट में से फ्लो नहीं होगा और गेट के अंदर, तो मेरी आउटपुट जो है जीरो होगी। इस तरह से हम लोग जो है वो और गेट का फंक्शन जो है वो परफॉर्म कर सकते हैं लैबव्यू सॉफ्टवेयर के अंदर। अब हम जाते हैं नेक्स्ट गेट के ऊपर जो है हमारे पास एंड गेट। एंड गेट की ये फंक्शनैलिटी है कि वो सिर्फ तब ऑन होता है जब उसके पास दोनों इनपुट्स ऑन हो। देखो दोनों इनपुट के दरम्यान जो है वो मल्टीप्लिकेशन का प्रोसेस हो रहा होता है। अगर उनमें से एक भी ऑफ हो तो मल्टीप्लिकेशन का प्रोसेस हमें पता है कि 1:0:0 होता है। तो जब भी हमने एंड गेट का फंक्शन परफॉर्म करना है तो हम लोग ये देखेंगे कि हमारे पास आउटपुट 1 होती है तब जब दोनों इनपुट्स हाई स्टेट में। अब बेसिकली इनपुट्स तो यही यूज होने वाली है जो हम लोगों ने और गेट के लिए यूज किए थी, तो वही इनपुट्स होंगी ए एंड बी एंड आउटपुट भी वही होगी। जिस हमने फंक्शनैलिटी चेंज करनी है, पहले हमने और गेट यूज किया था, अब हमने एंड गेट यूज किया करना है। तो एंड गेट को अपने सिस्टम के अंदर इंट्रोड्यूस कराने के लिए, मुझे फंक्शनैलिटी देने के लिए मुझे जाना पड़ेगा ब्लॉक डायग्राम की तरफ। और ब्लॉक डायग्राम पर जाकर मैं क्या करूंगी, और गेट पर क्लिक करके बैकस्पेस कर दूंगी तो और गेट का फंक्शन रिमूव हो जाएगा। अब ये जो वायरिंग आ रही है यहाँ पे, इसको क्लिक करूंगी, राइट क्लिक करूंगी इन पर और कर दूंगी रिमूव लूज एंड्स, ठीक है। तो डिलीट वायर ब्रांच के ऑप्शन के थ्रू भी आप लोग इन ब्रोकन वायर्स को डिलीट कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने फंक्शन परफॉर्म करना है एंड का, तो मैं राइट क्लिक करूंगी अपने ब्लॉक डायग्राम पर, फंक्शन पैलेट मेरे पास ओपन हो जाएगा। देन मैं जाऊंगी बूलियन के ऊपर एंड देन मैं जाऊंगी एंड पर, ठीक है। तो ए को मैं एंड से कनेक्ट करूंगी, फर्स्ट इनपुट से कनेक्ट करूंगी, बी को मैं एंड की सेकेंड इनपुट से कनेक्ट करूंगी, देन जो है एंड की आउटपुट को मैं आउटपुट फंक्शन से कनेक्ट करूंगी। तो यहाँ पे मैंने फंक्शनैलिटी बना दी है। अब इसके रिजल्ट को के एनालिसिस के लिए बेसिकली मुझे मूव होना पड़ेगा अपने फ्रंट पैनल की तरफ। तो मैं फ्रंट पैनल की तरफ मूव हो गई, रन कंटिन्यूसली का बटन मैंने प्रेस करना है। हमें पता है कि एंड गेट तब ऑन होता है, तब हमें आउटपुट देता है जब दोनों इनपुट मेरे पास ऑन हो। तो ये तो मैंने ए और बी दोनों को ऑन कर दिया है, एज यू कैन सी मेरे पास आउटपुट आ रही है। अगर मैं ए को ऑफ कर देती हूँ तो आउटपुट में बस ऑफ हो जाती है। तो दिस इज हाउ वी कैन इम्प्लीमेंट द एंड गेट ऑन लैबव्यू सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट जो हमारे पास गेट है वो है बेसिक गेट्स की अगर हम बात करें तो वो है नॉट गेट। नॉट गेट बेसिकली इन्वर्शन का काम कर रहा होता है कि अगर मेरे पास एक इनपुट जीरो है और उसको मैं नॉट के गेट से पास करती हूँ तो आउटपुट में मुझे मिलेगा 1, अगर 1 इनपुट है तो आउटपुट में मुझे मिलेगा 0। तो उसके लिए नॉट की हमेशा जो है आपके पास होती है एक इनपुट और एक ही आउटपुट। तो एक इनपुट क्योंकि चाहिए तो मैं जो मेरे पास बी इनपुट है इसको डिलीट कर दूंगी यहाँ से, इसको सेलेक्ट करूंगी और बैकस्पेस करके इसको यहाँ से रिमूव कर दूंगी। देन फंक्शन नॉट का प्लेस करने के लिए मुझे फिर से ब्लॉक डायग्राम की तरफ जाना पड़ेगा। तो मैं ब्लॉक डायग्राम पर आती हूँ और मैंने अब इस थर्ड स्टेप के अंदर आपको परफॉर्म करके दिखाना है नॉट। तो नॉट की हमारे पास एक इनपुट होती है, सही है। तो ये जो वायर्स हमने बेसिकली एंड के लिए जनरेट की थी इनको आप डिलीट कर दें, डिलीट वायर ब्रांच बेसिकली।
और इस आइकन जो कि हमारे पास एंड का है इसको भी डिलीट कर देंगे। राइट क्लिक करेंगे, फंक्शन पैलेट मेरे पास ओपन हो चुका है। देन मैं जाऊंगी इसके अंदर बूलियन के अंदर और फिर मैं प्लेस करूंगी नॉट। तो नॉट का हमें पता है कि एक इनपुट होती है, उसको हम लोग पास करते हैं अपने नॉट के आइकन से और आउटपुट पे आपको मिल रहा होता है इन्वर्जन फिनोमेना। अब ये ब्लॉग डायग्राम मेरी हो चुकी है कंप्लीट और मैं फ्रंट पैनल की तरफ जाती हूँ अपने रिजल्ट्स को एनालाइज करने के लिए और यहाँ से रन कंटिन्यूसली का बटन प्रेस करती हूँ। ठीक है, तो अब आप लोग देख सकते हैं कि जब मैंने एक इनपुट को जीरो रखा हुआ था तो मेरे पास आउटपुट जो है वो वन आ रही थी। ठीक है, अगर मैं आउटपुट को वन कर देती हूँ तो इनपुट सॉरी अगर मैं इनपुट को वन कर देती हूँ तो मेरे पास आउटपुट जीरो है, अगर इनपुट जीरो है आउटपुट वन है, तो इन्वर्जन का फिनोमेना जो है यहाँ पर परफॉर्म हो रहा है। नेक्स्ट जो हमने यहाँ पर परफॉर्म करने हैं गेट्स वो है यूनिवर्सल गेट्स। ठीक है, यूनिवर्सल गेट्स में नैंड और नॉर आ रहा होता है। नैंड और नॉर बेसिकली एंड और का इनवर्ट ऑप्शन होता है, सही है। तो उसको परफॉर्म करने के लिए हमें पता है कि नैंड के लिए सिमिलर केस एंड के आप लोगों को दो इनपुट चाहिए और एक आउटपुट चाहिए। इनपुट और आउटपुट को प्लेस करने के लिए मैं क्या करूंगी, अपने फ्रंट पैनल पर चली जाऊंगी। फ्रंट पैनल पर जाके मैं जो है बेसिकली राइट क्लिक करूंगी अपनी फ्रंट पैनल पर, कंट्रोल पैलेट मेरे पास ओपन हो जाएगा। देन मैं जाऊंगी बूलियन पर और एक स्विच को पिक कर लूंगी और उसको नाम दूंगी ए। देन मैं फिर अपने फ्रंट पैनल पर क्लिक करूंगी, बूलियन पर जाऊंगी और एक फंक्शन जो है बेसिकली इनपुट मैं सॉरी प्लेस करूंगी, उसको नाम दे दूंगी बी इनपुट का। देन इन दोनों इनपुट्स के आउटपुट को शो करने के लिए मुझे एक राउंड एलईडी चाहिए। यू कैन ऑल्सो प्लेस स्क्वायर एलईडी फॉर द रिप्रेजेंटेशन ऑफ रिजल्ट्स। सो आई विल राइट क्लिक ऑन द फ्रंट पैनल ऑफ द लैबस सॉफ्टवेयर विंडो, देन आई विल मूव टूवर्ड्स द बुलियन सेक्शन एंड देन पिक स्क्वायर एलईडी एंड नेम इट एज आउटपुट। And then I will move towards the block diagram for the creation of the functionality of my program. So right click on the block diagram, then function palette will be open. Then hum jayenge aapke boolean section ke andar. Uske andar not and ka option hai, jo basically NAND hai. To NAND ko main yahan pe place kar dungi. और ए इनपुट को इसकी फर्स्ट इनपुट से अटैच करूंगी, बी इनपुट को इसकी सेकेंड इनपुट से अटैच करूंगी और इन दोनों की आउटपुट को मैं आउटपुट सेक्शन के अंदर दे दूंगी। तो यहाँ पर मेरी नैंड गेट की फंक्शनैलिटी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके रिजल्ट्स को एनालाइज करने के लिए मुझे जाना पड़ेगा अपने फ्रंट पैनल पर। अब हमें पता है नैंड ने एग्जैक्टली ऑपोजिट फंक्शन प्रोवाइड परफॉर्म करना है जैसे एंड करता है। तो एंड का क्या फंक्शन होता है कि वो तब ऑन होता है जब दोनों इनपुट्स वन हो, लेकिन NAND ने तब ऑन होना है जब एक भी इनपुट वन हो या दोनों इनपुट्स जो हैं वो मेरे पास जीरो हो। तो इसको परफॉर्म करने के लिए मैंने रन कंटिन्यूसली का बटन प्रेस कर दिया। एज यू कैन सी जब मेरे पास दोनों इनपुट्स जो हैं वो जीरो हैं तो आउटपुट वन है, अगर एक इनपुट हाई होती है तो भी आउटपुट मेरे पास हाई होती है। ठीक है, अगर दोनों इनपुट्स में हाई कर देती हूँ तो आउटपुट मेरे पास जीरो हो जाती है। एग्जैक्टली ऑपोजिट फिनोमेना है जिसे मैंने एंड में परफॉर्म किया था। तो इस तरह से हम लोग नैंड का फंक्शन परफॉर्म कर सकते हैं। अब जो सेकेंड गेट यूनिवर्सल गेट है वो मेरे पास नॉर का है। ठीक है, नॉर के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए भी हमारे पास दो इनपुट्स होती हैं, ए और बी। ठीक है, थ्री इनपुट्स वाले केसेस भी होते हैं लेकिन फिलहाल के लिए हम लोग जो है यहाँ पर दो इनपुट केसेस यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर है ए एक इनपुट है और बी एक इनपुट है और एक आउटपुट है जो बेसिकली नॉर की आउटपुट को शो करने के लिए मैंने लगाई हुई है। ये चीज सिमिलर रहेगी जैसे नैंड की थी, इसलिए मैं इसको दोबारा से पिक नहीं कर रही। ठीक है, जस्ट हमने यहाँ पर अपने ब्लॉक डायग्राम पर जाके नैंड की जगह नॉर अटैच कर देना है अपने नॉर के फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए। तो मैं सेलेक्ट करके बैकस्पेस प्रेस कर दूंगी और यहाँ से जो ब्रोकन वायर्स है उनको डिलीट कर दूंगी। ठीक है, तो उसके लिए फिर मैं राइट क्लिक करूंगी अपनी ब्लॉक डायग्राम पे। बेसिकली मैंने नॉर का फंक्शन प्लेस करना है तो मैं ब्लॉक डायग्राम पर राइट क्लिक करूंगी, फंक्शन पैलेट ओपन हो जाएगा। देन मैं जाऊंगी बुलियन पर, सही है। तो यहाँ पर नॉट और का ऑप्शन है, ये मेरे पास नॉर है। ठीक है, नॉर है तो यहाँ पे मैंने इसको प्लेस कर दिया है।
और ए इनपुट से मैंने इसको कनेक्ट कर दिया है, बी को सेकंड से कनेक्ट कर दिया और आउटपुट को आउटपुट से मैंने कनेक्ट कर दिया। तो ये मेरे पास हो गई फंक्शनैलिटी कंप्लीट नॉर गेट की। अब मैंने इसके फंक्शन को देखने के लिए आना है अपने फ्रंट पैनल पर। अब नॉर की क्या स्पेशलिटी होती है कि इसने तब ऑन होना है जब दोनों इनपुट जो है मेरे पास जीरो हो, एग्जैक्टली ऑपोजिट जैसे और जो है वो परफॉर्म हो रहा था। तो मैं रन कंटिन्यूसली का बटन प्रेस करती हूँ, आप देख सकते हैं कि जैसे दोनों इनपुट्स वन है तो आउटपुट मेरे पास जीरो है, जैसे और के केस में जब दोनों इनपुट्स वन होती थी तो मेरे पास आउटपुट भी वन होती थी, लेकिन इसमें जो है ऐसा नहीं है। अगर मैं एक इनपुट को जीरो कर देती हूँ और दूसरी को वन रहने देती हूँ तो आउटपुट मेरे पास जो है वो जीरो है, जबकि और के केस में आपको कि अगर एक भी इनपुट ऑन होती थी तो आउटपुट जो है वो ऑन होती थी। अब मैं दूसरी को भी ऑफ कर देती हूँ तो आप देख सकते हैं जब दोनों इनपुट्स जो है वो मेरे पास जीरो है तो मेरे पास आउटपुट आ रही है, ठीक है। एग्जैक्टली ऑपोजिट केस है उसके जो हम लोगों ने फंक्शन परफॉर्म किया था और के केस में। तो इस तरह से हम यूनिवर्सल गेट्स को जो है परफॉर्म कर सकते हैं अपने लैब के सॉफ्टवेयर के अंदर। इन दिस लैब वी हैव लर्न अबाउट द बेसिक थीम्स, बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ ऑल टाइप ऑफ लॉजिक गेट्स एंड देयर इम्प्लीमेंटेशन ऑन लैब के सॉफ्टवेयर। दिस इज ऑल फ्रॉम माय साइड। यू आर वेलकम टू आस्क एनी क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस टॉपिक। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग टू मी। गुड लक। अल्लाह हाफिज़।